हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कॉमन इंग्लिश वर्ड्स। छींक आना, स्नीज, स्नीज। जमाई लेना या फिर उबासी लेना, यॉन, यॉन। फूंक मारना, ब्लो, ब्लो। हिचकी आना, हिकअप, हिकअप। खांसना, कफ, कफ। खराटे लेना, स्नोर, स्नोर। दांत पीसना, ग्राइंड टीथ, ग्राइंड टीथ। चुटकी बजाना, स्नैप फिंगर्स, स्नैप फिंगर्स। डकार लेना, इसका आप बताइए। फ्रेंड्स, इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।